नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि गर्मी में इंसान भी परेशान होते हैं और डॉग तो हद से ज़्यादा परेशान होते हैं। डॉग में ज़्यादा होती है, इसीलिए डॉग की हेयर कटिंग बहुत ज़्यादा जरूरी होती है। और आज हम इस जर्मन शेफर्ड के बाल काटेंगे, जिससे कि इसको बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। और जितने भी भाई हैं मेरे डॉग पालने वाले, वो हर सीजन हर गर्मियों में डॉग की हेयर कटिंग तो जरूर कराएं। हेयर कट होने से डॉग्स के एक तो टिक्स बहुत कम होती हैं, क्योंकि इसके पसीने से ही टिक्स बनती हैं। जब इसके बाल कट जाएंगे तो इसके टिक्स होने के चांसेस भी बहुत कम हो जाएंगे, और जो टिक्स होंगी भी वो हमको दिखाई दी जाएगी, जिन्हें हम आसानी से निकाल सकते हैं। आज की वीडियो हम दिखाएंगे कि डॉग की हेयर कटिंग बहुत ज़्यादा Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new, baby. But you know